गाइस आपने अपने आसपास बहुत सारी चिड़ियाओं और पक्षियों को तो देखा ही होगा, लेकिन आज मैं इस वीडियो में एक ऐसी चिड़िया के बारे में बात करने वाला हूँ जिसको अगर आप गलती से भी या जाने में भी इसको अगर छू लिए तो इस चिड़िया को छूते ही इस चिड़िया की मौत हो जाएगी। जी हाँ गाइस, इस चिड़िया का नाम है टिटोनी और यह चिड़िया ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है और इस चिड़िया की करीब 150 प्रजातियां ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती हैं। और इस अनोखी चिड़िया के बारे में अगर आपको जानकर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपको देखने को मिले। मिलते हैं आपको नई वीडियो में।